अभी आपके सारे पुराने कीबोर्ड्स को फेंकने का समय आ गया है, क्योंकि सभी कीबोर्ड का किंग इज हियर। वैरायटी की ओर से यूनिफायर 96। ये कीबोर्ड में मल्टी कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिलते हैं, राइट फ्रॉम ब्लूटूथ 2.5 गीगाहर्ट्ज का डोंगल, और ये विंडोज, मैक, आईओएस, एंड्रॉइड के साथ कंपैटिबल है। एंड सबसे खास बात, टाइप सी पोर्ट से आप इसे डायरेक्टली वायर से भी कनेक्ट कर सकते हो और ये चार्ज भी होते रहता है। और इसके बैटरी लाइफ की तो क्या कहना, 3 घंटे के चार्ज में ये चलता है 7 दिन। इस कीबोर्ड में आपको ब्लू मैकेनिकल स्विचेस मिलते हैं जो कि काफी क्लिकी और टेक्टाइल फील देते हैं। और ये कीबोर्ड आता है आरजीबी के साथ, जिसे आप कंट्रोल कर सकते हो एंड इवन इसकी ब्राइटनेस कम ज्यादा भी कर सकते हो। और इन लाइट्स को आप इवन सॉफ्टवेयर से भी कंट्रोल कर सकते हो। इसमें आपको इवन वॉल्यूम नॉब भी मिलता है, जिससे आप वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हो या मीडिया को प्ले और पॉज भी कर सकते हो। सो अगर आपको इस बजट में एक फुल साइज मैकेनिकल वायरलेस कीबोर्ड चाहिए तो भाई ये कीबोर्ड आपके लिए बनाया है। कमेंट करना यूनिफायर और इसकी लिंक मैं आपको डीएम कर दूंगा।